इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप रेडिट एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो हो सकता है इसमें आपको वीडियोस में साउंड नहीं आ रहे होंगे, ऑडियो प्रॉब्लम आ रही होगी, कुछ ना कुछ साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही होगी। तो इसे सही कैसे करें यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से ज़रूर देखते रहिए। सबसे पहले आप एक चीज़ ज़रूर मेक श्योर कर लें, फ़ोन के पावर बटन को एक बार दबा के यहाँ पर क्लिक करके मीडिया बिल्कुल कम तो नहीं है, इसे आप ध्यान दें। ठीक है, ये मीडिया बिल्कुल बंद नहीं होना चाहिए और इस पर आप एक बार क्लिक करके ये ऑन कर लें। मेक श्योर करें ये चीज़ आप, ठीक है, यहाँ पर ये जो ऑडियो है इसे ऑन कर लें। ठीक है, ये आपको देखना है। ये आपने कर लिया फिर भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पर आप अब दूसरा तरीका ट्राई करें। देखिए, कोई भी ब्राउज़र पे चले जाएं, जैसे कि क्रोम ब्राउज़र में। ठीक है, यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र में चले जाएं। अब यहाँ पर जो मैं सर्च कर रहा हूँ वही आप भी सर्च करें। देखिए, आपको यहाँ पर लिखना है रेडिट और आगे लिखना है अप टू डाउन, सेम एज इट इज़ सर्च कर लें। एंड अब आपको यहाँ पर अप टू डाउन की वेबसाइट पे रेडिट की एप्लीकेशन दिख जाएगी। ओपन करें इसे। यहाँ लेटेस्ट और ओल्ड दोनों वर्जन दिखाई देंगे। तो आपको ध्यान देना है कि जो भी एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करते हैं ज़्यादातर प्ले स्टोर से करते हैं और वहाँ पर लेटेस्ट अपडेट आते रहते हैं, जिनकी वजह से एप्लीकेशन में बग्स आ जाते हैं और प्रॉब्लम आ जाती है। तो आपको लेटेस्ट पे क्लिक नहीं करना है, ओल्डर पे क्लिक करें। इसके बाद यहाँ पर आप बहुत सारे आपको पुराने वर्जन दिख जाएंगे, तो किसी एक पर क्लिक कर लें, जैसे ये वाला, एंड यहाँ से इसे डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद आपके फ़ोन में ऑलरेडी जो है उसे इंस्टॉल करें और उसके बाद इसे इंस्टॉल करें। देन आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। बट अगर आपने ये सब कर लिया है, प्रॉब्लम आपको अभी भी आ रही है, तो यहाँ पर हो सकता है आपको दो प्रॉब्लम हो, सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर, इनसे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो। अगर हार्डवेयर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होगी यानी आपका स्पीकर ख़राब हो सकता है, तो आप एक बार यूट्यूब पे कोई गाना बजाकर सॉन्ग बजाकर ट्राई कर लें, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। ठीक है, आपके स्पीकर में अगर आपका स्पीकर सही है तो फिर आपके सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, तो उसके लिए आपको सेटिंग में जाना है और यहाँ सर्च करना है रीसेट। डरना नहीं है, यहाँ पर मैं आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं कराऊंगा, बेफिक्र रहें आप। बस यहाँ पर सर्च करें रीसेट और रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स पे क्लिक करें, पासवर्ड डालें और यहाँ से आप रीसेट कर लें अपनी सेटिंग्स को। इससे होगा क्या, कोई भी परमिशन से रिलेटेड सेटिंग्स जो साउंड में मैटर करती है वो यहाँ से डिफ़ॉल्ट में आ जाएगी और आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। आपका कोई डेटा डिलीट नहीं होगा, बस जो भी गलत सेटिंग्स होगी वो डिफ़ॉल्ट में आ जाएगी। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो टेक्सोर को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।